नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एनकेडी कंप्यूटर जोन में। दोस्तों, हम आज बात करेंगे कि बीएसएससी का जो है टाइपिंग टेस्ट जो है कब तक ले सकते हैं। तो दोस्तों, मैं बता दूं कि बीएसएससी द्वारा जो है अभी टेंडर जो है क्लियर नहीं किया गया है कि कौन सी संस्था जो है और कहाँ टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो इसके पहले जो 19 तारीख की डेट में जो है बीएसएससी जो है एक नोटिस निकाला था, जो कि ऐसे एजेंसी जो कि जहाँ टाइपिंग हो सके और वो अप्लाई कर सके जो है बीएसएससी का टाइपिंग करवाने के लिए। तो इसके लिए जो है बीएसएससी ने एक नोटिस निकाला था टेंडर के लिए 19 तारीख की डेट में, जिसका आखिरी डेट जो दिया था 22 फरवरी 2021 से लेकर के जो है 2 मार्च 2021 तक जो है अप्लाई करने का डेट दिया था। लेकिन ये डेट को जो है एक्सटेंड करके जो है 15 मार्च 2021 आखिरी डेट कर दिया है। मतलब 15 मार्च तक जो है कैसे संस्था जो कि बीएसएससी का जो है टाइपिंग करवा सकते हैं, उसके लिए जो है 15 तारीख तक जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसका तात्पर्य ये हुआ कि 15 तारीख तक जो है फॉर्म अप्लाई करेंगे। डैट मीन्स कि ये जो है लगभग मार्च आखिर तक जो है डॉक्यूमेंट्स वगैरह क्लियर करते करते लग जाएगा। उस संस्था का वेरिफिकेशन वगैरह, इंफ्रास्ट्रक्चर का टेस्ट वगैरह करते करते जो है मार्च आखिर तक हो जाएगा। इसका मतलब ये हो रहा है कि आखिरी मार्च मतलब कि अप्रैल तक जो है बीएसएससी का जितने कैंडिडेट क्वालिफाई किए हैं एक लिस्ट जारी करेगा टाइपिंग का, और जो है क्या क्या टर्म एंड कंडीशन होगा, किस में टाइपिंग लेगा, ये सारा प्रोसेस जो है जारी करेगा। उसके अनुसार से मुझे उम्मीद है कि अप्रैल में आप लोग का टाइपिंग टेस्ट हो सकती है। तो मेरे प्यारे साथियों, अगर आप हिंदी टाइपिंग नहीं जानते हैं, तो बिल्कुल अभी आपके लोगों के पास समय है 30 से 40 दिन। बिल्कुल आप चाहेंगे तो जीरो से शुरू करके आप 40-50 तक टाइपिंग स्पीड कर सकते हैं, बशर्ते आपको भरसक प्रयास करते रहना है, क्योंकि मौका बहुत दिनों के बाद आया है, इसे आप गवाए नहीं। आप जो है और टाइपिंग से रिलेटेड भी मैं वीडियो बनाया हूँ। कहाँ पे आपको परेशानियाँ होता है कृपया आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, ताकि मैं आप लोगों का जो है जितने भी प्रॉब्लम है उस रेजुलेशन दे सकूं। तो बिल्कुल आप प्रयास में लगे रहें। मैं बिल्कुल कोशिश करूंगा लोग टाइपिंग को क्वालिफाई करें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट है जो कि बेल्ट्रॉन का टाइपिंग दिए थे, जिनको हिंदी कुछ भी पता नहीं था, लेकिन वो 1 महीने में मतलब अच्छा खासा टाइपिंग कर करके जो है टाइपिंग एग्जाम क्वालिफाई किए हैं। तो आप बिल्कुल प्रयास करें, आप जो है डेफिनेटली टाइपिंग क्वालिफाई करेंगे। तो ये था आज का वीडियो। जय हिंद, वंदे मातरम।